और दोस्तों आज बहुत ज्यादा गर्मी था, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना एक टेबल फैन 2 मिनट पे झटपट से बना के दिखा तो बिना कोई किचपिट के सस्ती जुगाड़ पे। तो इसमें मैंने यूज किया है 395 डीसी मोटर वॉल शाफ्ट। और लीजिए दोस्तों, हमारा फैन बनके तैयार हो गया। लेकिन जब मैंने इसको 12 वोल्ट पे चलाया, ये नॉर्मल हवा दे रहा था, उतना स्पीड नहीं चल रहा था। मुझे चाहिए था एयर ब्लोअर जितना स्पीड हवा। तो मैंने इसको जब 24 वोल्ट पे चला के दिखा तो आप खुद देख लो ये कितना स्पीड पे घूम रहा है। दोस्तों 395 डीसी मोटर का एक खासियत है, ये बहुत कम एम्पियर लेता है, इसलिए ये 7600 mAh 24 वोल्ट बैटरी पे 3-4 घंटा आराम से चल जाएगा। और तब तक मैं हवा का मजा लेता हूं। और आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।